फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं हल्दी की बहुत ही अच्छी रेसिपी बनाने जा रही हूँ। तो इसके लिए मैंने आधा किलो कच्ची हल्दी ले ली है, जिसको मैंने छील लिया है इसको और अच्छी तरह धो लिया है। इसके में डालने के लिए मैंने गुड़ लिया है, 200 ग्राम के करीब है। आप इसकी जगह जो है चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या मिश्री भी डाल सकते हैं। और साथ में इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स भी डालूंगी, जिसमें काजू बादाम है और कुछ बीज भी ले लिए हैं, और साथ में नारियल का थोड़े से टुकड़े और नारियल कद्दूकस कर लिए हैं। और अब आगे इसको कैसे बनाएंगे अब आगे देखेंगे। पहले हम हल्दी को कद्दूकस करेंगे। ये हम बड़े छेद वाला जो है इससे हम कद्दूकस करेंगे। तो चलते हैं, स्टार्ट करेंगे। कद्दूकस से बहुत ही जल्दी ये ग्रेट हो जाएगा। इसी प्रकार से हम सारी जो हल्दी है उसको ग्रेट कर लेंगे। मैंने सारी हल्दी को कद्दूकस कर लिया है। पैन में 2 से 3 बड़े चम्मच जो घी ले लेंगे और इसके पिघलने के बाद इसके अंदर इसका आँच जो है लो टू मीडियम रखनी है। और इसके बाद जो हल्दी है वो हम इसके अंदर डाल देंगे। और इसको भूनेंगे। यदि हमें कम लगा तो हम बाद में फिर से डाल सकते हैं थोड़ा, क्योंकि ये जब पक जाती है तो ये घी छोड़ने लग जाती है। तो इसलिए ज़रूरत से ज़्यादा घी डालेंगे तो बाद में घी बहुत बच जाएगा। यदि इसमें थोड़ा सा कम लगेगा तो हम ज़रूर डाल देंगे इसके अंदर। इस प्रकार से लो टू मीडियम आंच पे इसको हम भूनेंगे। साथ साथ में हिलाते भी रहना है, इसको छोड़ना नहीं है, नहीं तो हल्दी जो है वो नीचे लग जाएगी। अब देखिए ब्राउन हो गया, इसका कलर ब्राउन सा हो गया है और ये छोड़ने भी लग पड़ा है घी। अब इस अवस्था में हम जो गुड़ हमने कद्दूकस करके रखा होता वो डाल देंगे। आप चीनी का उपयोग भी कर सकते हैं इसके लिए। इसको अच्छी तरह पूरे इस समय तक गैस को बिल्कुल स्लो कर देना आपने और इसको अच्छी तरह मिलाएंगे। मीठा आप अपनी मर्जी से जैसा मर्जी डाल सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको अच्छी तरह मिलाते रहेंगे और इसको छोड़ना नहीं है, चलाने से छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये नीचे लग जाएगी, चिपक जाएगी। और गैस को बिल्कुल स्लो रखना है जब तक ये पिघल ना जाए। इसको कंटिन्यू चलाते रहें। देखिए फ्रेंड्स, अब गुड़ जो है बिल्कुल पिघल गया है और ये मिक्स हो गया हल्दी के साथ। अब इसको ज़्यादा पकाना नहीं है, ना तो ये कड़वा हो जाएगा। अब इसी अवस्था में आपने जो ड्राई फ्रूट्स हैं, सबसे पहले आपने नारियल का बूरा डालना है। गैस को स्लो ही रखना, ये ध्यान रखिए। इसको मिला देना अच्छी तरह। उसके बाद बाकी के ड्राई फ्रूट्स भी आपने डाल देने हैं और इसको 2-4 मिनट के लिए चलाना है। आँच को धीमे ही रखेंगे, अच्छी तरह मिला देंगे। गैस को बंद कर देना है। साथ के साथ ही जैसे ड्राई फ्रूट्स मिल जाए गैस को बंद कर देंगे और इसको थोड़ा हिलाते रहेंगे जिससे ये जल्दी ठंडा हो जाए। ये देखिए चाशनी खत्म हो गई है और ये आपस में मिल गया है। हल्दी, गुड़ और बाकी के जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो आपस में पूरी तरह से मिल गया है। फ्रेंड्स, ये देखिए सब आपस में सारे मिल गए हैं ड्राई फ्रूट्स वगैरह। गैस को बंद रखना है और इसके बाद इसको ढक देना है, जिससे रेडी है हमारी हल्दी। अभी इसको आप भी बनाइए और खाइए। ये जहाँ पर सिर्फ एक मसाला ही नहीं है, बल्कि एंटीबैक्टीरियल, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होने के कारण जो सर्दी या
खांसी का इन्फेक्शन हो जाता है उसको दूर करता है और इम्यूनिटी बढ़ाने के साथ साथ जोड़ों के दर्द को भी ठीक करता है। लेकिन इसको खाते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि ज़रूरत से ज़्यादा नहीं खाएं। खाने के लिए से बच्चों के लिए बिल्कुल आधा चम्मच और बड़ों के लिए 1.5 से 2 चम्मच खा सकते हैं। मॉर्निंग में यदि आप दूध के साथ खाएं तो बहुत ज़्यादा इसका अच्छा प्रभाव पड़ेगा। और सर्दियों में ये खास तौर पे बहुत ही एक कुदरत का तोहफा है। और इसके साथ ही इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि जो हमारे हल्दी है इसका प्रयोग ऐसे लोगों को बिल्कुल नहीं करना चाहिए जिसे हाई बीपी या हार्ट की प्रॉब्लम है। और गर्भवती महिलाओं तथा किडनी के पेशेंट्स को भी डॉक्टर से पूछ कर ही खाना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जो बनाई हुई रेसिपी पसंद आएगी और आप इसको ज़रूर बनाओगे। यदि आपको बनाने के बाद पसंद आती है और अच्छी लगती है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए और उसके बाद इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिए। धन्यवाद।